को झकझोरने वाला एक वीडियो सोशल मीडिया पर जमकर वायरल हो रहा है, जो मध्य प्रदेश के दतिया जिले के मुरिया गांव से सामने आया है। गांव में एक महिला की मौत हो जाती है, जिसका अंतिम संस्कार के दौरान तेज आंधी और बारिश आ जाती है, जिससे अंतिम संस्कार में परेशानी होने लगी। तभी वहां मौजूद परिजनों और ग्रामीणों ने पन्नी की तिरपाल से चिता को ढका और बड़ी मुश्किल से महिला का अंतिम संस्कार हो सका। किसी ग्रामीण द्वारा इस घटना की मोबाइल से वीडियो बना ली, जो सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है। वीडियो में साफ देखा जा सकता है कि महिला का अंतिम संस्कार के समय किस प्रकार लोगों ने तिरपाल से ढक रखा है और अंतिम संस्कार किया जा रहा है।